हेलो नमस्कार दोस्तों। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल और केमिस्ट्री ग्रुप में। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं जैसे कि आपको पता है कि आपके एलडीसी हाई कोर्ट के दोनों एग्ज़ाम हो चुके हैं और जो आंसर की है वो भी आपने अपने मिलान कर लिए होंगे। मिलान करने के बाद में अब यदि जिसके यदि अच्छे नंबर बन रहे हैं तो वो एलडीसी हाई कोर्ट के अंतर एलडीसी हाई जो कोर्ट है उसके अंतर्गत अब आपको क्या करना है, टाइपिंग टेस्ट के लिए भी तो प्रिपेयर यानी तैयार होना है। तो टाइपिंग टेस्ट के अंदर टाइपिंग जो टेस्ट है उसके अंदर आप क्या करें कि जिससे आपकी स्पीड बढ़ जाए, है ना। टाइपिंग टेस्ट में आप क्या करें जिससे आपकी क्या हो जाए, स्पीड की क्या हो जाए, वृद्धि हो जाए, है ना। स्पीड की कैसे बढ़ाएं, तो इस पे हम आज एक प्रॉपर जो वीडियो लेके आए हैं। वीडियो को एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत देखना। आज मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आपकी स्पीड बढ़ सकती है और किस प्रकार से आपका सिलेक्शन हो सकता है, किस प्रकार से आप तैयारी करो, जिस आधार पे कितने आपको अंक चाहिए, इन सभी के ऊपर हम थोड़ी थोड़ी चर्चा करेंगे और कोशिश करूंगा मैं आपको अच्छी प्रकार से थोड़ी समझाने की भी। तो अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और पास ही में बेल आइकन है उसे भी ज़रूर क्लिक करें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को। एलडीसी हाई कोर्ट, तो मैं शुरू करता हूं टाइपिंग टेस्ट से। टाइपिंग टेस्ट के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं, टाइपिंग स्पीड से रिलेटेड जो भी चर्चा हैं। तो पहले तो आपके एग्ज़ाम हो गए हैं, यानी पहला आपका था एग्ज़ाम। क्या था, थोड़ी बेसिक चर्चा कर लेता हूँ। पहले था एग्ज़ाम, तो एग्ज़ाम तो आपका ऑलरेडी क्लियर हो चुका है, आपने दे चुके हैं। अब देखो, अब इसका दूसरा जो स्टेप आता है वो क्या होता है, टाइपिंग स्पीड का, यानी टाइपिंग टेस्ट होता है। तो इसका अंदर एक टेस्ट है किसका, टाइपिंग का। तो इसके अंदर आपको टाइपिंग होगी, एक होगी हिंदी में और इसमें दूसरी टाइपिंग होगी किसकी, इंग्लिश की। इंग्लिश की टाइपिंग होगी, इंग्लिश की भी क्या होगी, टाइपिंग होगी। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्या है, टाइपिंग है। इसके बाद में आपको एक एक अन्य होगा, ये देखो टाइपिंग में ही एक स्टेप और है इसका। ये तो मान के चलो एक स्टेप है, एक स्टेप अन्य और है। वो कौन सा है, इफिकेंसी टेस्ट। कौन सा, इफिकेंसी टेस्ट। यानी इफिकेंसी टेस्ट क्या होता है, इफिकेंसी जो टेस्ट है ये टेस्ट है। इसके अंदर और क्या होता है, इन सभी पे क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो चलो पहले मैं आपको बता देता हूँ स्पीड। पहले एक नंबर ले लेते हैं हम स्पीड के बारे में। क्या लेते हैं, स्पीड के बारे में। तो स्पीड के अंदर पहला होगा हिंदी का, आपको होगी हिंदी की। चाहे हिंदी हो जाए पहले या इंग्लिश हो जाए वो तो एक ही बात है, पहले हिंदी होगी। हिंदी के अंदर आपको 5 मिनट का समय मिलेगा। 5 मिनट का क्या मिलेगा, समय मिलेगा। 5 मिनट का समय मिला और इसके अंदर टोटल 25 मिनट का 25 क्या होंगे, अंक होंगे। 25 अंक का ये होगा पहला। यानी पहले हिंदी की जो टाइपिंग होगी, 5 मिनट का आपको समय मिलेगा, इसमें 25 अंक का होगा। और इसके अंदर आपको कम से कम एससी और एसटी वालों को अंक लेके आने होंगे 20 अंक। 50 में से 20 अंक आने होंगे, इससे कम होगा तो वो क्या हो जाएगा, डायरेक्ट इंक्रीज फेल हो जाएगा, उसकी किसी प्रकार का नंबर काउंट नहीं किया जाएगा। अब मैं बात करता हूँ यदि ओबीसी हैं, ओबीसी के साथ में आप जर्नल है, यूआर सामान्य है ना, जर्नल की कैटेगरी हैं, तो उनका ले जाना होगा 22 पॉइंट, उन्हें लेना होगा 22.5। कितने में से, 50 में से ये अंक आने चाहिए, 50 में से आने हैं। कितने में से, 50 में से सिर्फ आने हैं। यानी हिंदी और इंग्लिश, देखो इंग्लिश यानी हिंदी हो गई आपकी 25 नंबर की हिंदी टाइपिंग है और 25 नंबर की इंग्लिश का टाइपिंग है। तो कुल मिला के कितने हो गए, 50। और 50 में से आपको एससी एसटी के लिए 20 लेके आने हैं और ओबीसी जनरल के लिए 22.5, 22.5 अंक लाने अनिवार्य हैं। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ इसके अंतर्गत जो स्पीड क्या होनी चाहिए। यानी ये बताता है कि 8000 की जो वर्ड है वो पर हॉर्स होने चाहिए। एक घंटे में 8000 जो शब्द हैं वो 8000 शब्द नहीं, 8000 जो मतलब 8000 की इसकी क्या होनी चाहिए, क्लिप होनी चाहिए। तो मैं बात करूं 1 मिनट की, तो 1 मिनट में लगभग 26 या 27 की होनी चाहिए। और ये मिनिमम है,
ये क्या है, मिनिमम। मैक्सिमम आप 50 से प्लस करो तो सबसे अच्छा है। कम से कम इतनी आपकी स्पीड होनी चाहिए कि 1 मिनट में आप 50 की को क्या करो, 50 की को क्लिप कर सको, यानी उसे दबा सको। इतनी आपकी स्पीड होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश में। तो ऐसा ही दूसरा इसमें इंग्लिश का होगा। जो इंग्लिश है उसमें भी ऐसा ही होगा, और इंग्लिश में भी वो भी 5 मिनट मिलेगी। टोटल आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में 10 मिनट मिलेगी। हिंदी और इंग्लिश के बीच में आपको लगभग 3 से लेके 5 मिनट का समय मिलेगा। पहले हिंदी का टेस्ट होगा, फिर बाद में आपको 5 मिनट विश्राम करने के उपरांत फिर आपका इंग्लिश का और होगा 5 मिनट, और उसमें 25 अंक होंगे। वही सेम सिस्टम होगा। बाद में आएगा 2 नंबर पे, इसमें इसी में आएगा एक इफिशेंसी जो टेस्ट होता है, इफिशेंसी टेस्ट। जो इफिशेंसी जो टेस्ट है वो इसके बाद में होगा। इफिशेंसी जो टेस्ट है, इफिशेंसी टेस्ट है, इसके अंदर भी आपको कितनी मिनट मिलेगी, 10 मिनट मिलेगी। इसमें अकेले में आपको 10 मिनट मिलेगी। और ये कितने नंबर का होगा, 50 नंबर का होगा। 50 क्या होगा, मैक्सिमम मार्क इसके होंगे 50। और इसमें भी वही SC और ST वालों को कितने अंक लेने होंगे, 20 नंबर। और OBC और जनरल को वही OBC और जनरल को कितने ले जाओगे, 22.50, 22.5 नंबर लेने अनिवार्य होंगे। तो इस प्रकार से ये एक 100 नंबर का टोटल क्या होगा, 100 नंबर का क्या होगा टोटल आपका टेस्ट है। ये जो टाइपिंग टेस्ट मानते हैं ये 100 नंबर का होगा। और ये सारा का सारा किस पे होगा, कंप्यूटर पे होगा। ऑन कंप्यूटर है, कंप्यूटर पर होगा ये सारा। और आपको पता है कि 300 नंबरों का तो आपका एग्ज़ाम था, इसके साथ में 100 अंक आपके होंगे, किसके, 100 नंबर आपके होंगे टेस्ट के। और ये मतलब टाइपिंग टेस्ट की तो टोटल हो गया 400। और 400 अंक पे ही आपकी मेरिट निकलेगी। 400 अंक पे ही आपकी क्या निकलेगी, मेरिट निकलेगी। तो ये हो गया इस प्रकार से। अब मैं थोड़ी सी चर्चा कर लेता हूँ कि आप टाइपिंग स्पीड कैसे बढ़ा सकते हो। तो जो टाइपिंग स्पीड बढ़ाने के लिए आप MS वर्ड है उसका यूज़ कीजिए। और वहाँ भी टाइपिंग होगी वो MS वर्ड पे होगी। MS जो वर्ड है उसी पे होगी, MS वर्ड पे, ठीक है, टाइपिंग। और टाइपिंग आप इसी पे कीजिए जिसमें आपको प्रोग्राम बनाना है, टेबल बनाना है और पेज बनाना है। किस प्रकार से आप इनको बना सकते हो, किस प्रकार से ये चीज़ें आपको वहाँ आनी अनिवार्य है चाहिए। तो इस प्रकार की चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। और यदि फिर भी कोई चीज़ें समझ में नहीं आई है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।